जिनको भी मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स सीखना है, एडवांस चिप लेवल मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स सीखना है, साई मोबाइल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मुजफ्फरपुर बिहार में एडवांस चिप लेवल मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स का ट्रेनिंग कराया जा रहा है। एडमिशन ओपन है, सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक एडमिशन होता है और ट्रेनिंग होता है। मोबाइल नंबर 9973032673 है। एडमिशन ओपन है। साई मोबाइल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट 0 माइल मुजफ्फरपुर बिहार में एडमिशन सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक होता है। जिनको भी मोबाइल रिपेयरिंग सीखना है वो आकर एडमिशन ले सकते हैं, ट्रेनिंग कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।